हाय डियर स्टूडेंट, वेलकम टू बैक द स्टडीज। आज हम देखिबा एक्सरसाइज 5C रो किछ बेसिक कांसेप्ट जा छि हमरो रम्बस। ओके, फर्स्ट देखिबा हमें फर्स्ट क्वेश्चन में एग्जांपल अछि हमरो, एग्जांपल 12 अछि। गुटिया रम्बस रो कर्ण द्वयर दैर्घ्य 64 सेमी ओ 48 सेमी हले, एहारो क्षेत्रफल परिसीमा उच्चता निर्णय करो। एदे जे कर्ण द्वयर दैर्घ्य कर्ण दैर्घ्य दे 64 सेमी ओ 48 सेमी हेल्ले यार क्षेत्रफल क्षेत्रफल का सूत्र कौन रम्बस क्षेत्रफल फर्मूला आम जानते हाफ इंटू कर्ण द्वयर गुणफल गुणफल बामें जो या डी ओन ना डी टू नवा कर्ण को आम तेल कौन लगे पारे डी ओन इंटू डी टू तेल हाफ इंटु 64 इंटु 48 हेल्ला टू हेल्ले 24 हो गला 24 इंटू 64 जी दैट टू 64 इंटू 24 गुण हेल्ले चार चौ 16 एक छः चौ 24 एक 25 चौसठ दुगुण 128 छठ पाँच तेर दु चार के 1500 36 सेमी स्क्वायर बा वर्ग सेमी बुझेगा ये अच्छी तापर आम क्षेत्रफल पाईगले कौन पाइले क्षेत्रफल आमको पचार कौन परिसीमा एंड उच्चता हेल्ले परिसीमा सूत्र कौन परिसीमा पाइप कौन बाहू हेल्ले जाए परिश्रम पाइपर हेल्ले बाहू इक्वल टू कौन दे बाहू कौन डी ओन बै टू स्क्वायर बा डी ओन कौटा लिखिपर फास्ट कौन डाउ कौन लिखि डी ओन या लिखिपर डी टू बुझे डी ओन स्क्वायर प्लस डी टू बै टू स्क्वायर रूट ओवर डी ओन के 64 बै टू प्लस 48 बै टू स्क्वायर रूट ओवर हेले 64 बाय 2 जे 32 स्क्वायर प्लस 24 स्क्वायर रूट ओवर यदि अगर रूट ओवर बाहर करिया तले कोन हो 32 स्क्वायर जे 1024 प्लस 576 24 स्क्वायर रूट ओवर जे ये जाउ जी 1600 रूट ओवर 40 16 रूट ओवर कते 40 सेमी हेल्ले बाहर दैर्घ्य पाइले 40 सेमी बाहर दैर्घ्य पाइले आम कौन बाहर करिया परिसीमा कौन बाहर करिया परिसीमा परिसीमा इक्वल टू 4 इंटु बाहर दैर्घ्य 4 इंटु बाहर दैर्घ्य हेल्ले 4 हो बाहू है 40 160 सेमी आम परिसीमा पाईगले कैसे 160 सेमी बुझे हेले उच्चता उच्चता इक्वल टू क्षेत्रफल बाई बाहू बाई बाहू क्षेत्रफल कैसे अच्छी आमर 1536 बाहू अच्छी बाहर दर्ज अच्छी 40 हेले चार कटिले ये हम 10 ये चार कटिले चार तेरी बार हम 3 33 चार अठा 32 एक 16 चार चौ 16 10 रे कटिज ये कत 38.4 सेमी ये होगा उच्चता लिखिपर अते रम्बस क्षेत्रफल 1536 परिसीमा 160 सेमी वो उच्चता 38.4 सेमी यदि आम पाइल आमको पचार कौन पचार उच्चता पचार परिसीमा पचार क्षेत्रफल पचार
ଦିନେ କଲେ। ଏବେ ଦେଖିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ, ଗୋଟିଏ ରମସର ପ୍ରତ୍ୟେକ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ 50 ମିଟର, ଏହାର ଗୋଟିଏ କର୍ଣ୍ଣ ଦୈର୍ଘ୍ୟ 60 ମିଟର, ହେଲେ ରମ୍ବସର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କେତେ? ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଇଛି ଆଉ ଦେଇଛି କର୍ଣ୍ଣ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଇଛି। ରମ୍ବସର ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ 50 ମିଟର ଓ କର୍ଣ୍ଣ ଦୈର୍ଘ୍ୟ D1, କର୍ଣ୍ଣ ଦୈର୍ଘ୍ୟ କ'ଣ ନେଇଯା D1 ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ 60 ମିଟର, ହେଲେ ଦେଖ ଅନ୍ୟ କର୍ଣ୍ଣଟିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଲେଫ୍ଟ ଅନ୍ୟ କର୍ଣ୍ଣଟିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କର୍ଣ୍ଣଟିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କେତେ ହେବ? ନେଇଯାଇଲା 2x ମିଟର, କେତେ ନେଇଯିବା 2x ମିଟର, ମନେ କଲେ ନେଇଯିବା 2x ମିଟର, ହେଲେ ଆମର ଦେଇଛି କ୍ଷେତ୍ରଫଳ। କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସୂତ୍ର ଅଛି ହାଫ୍ ଇଣ୍ଟୁ D1 ଇଣ୍ଟୁ D2 ବା ଯାହାକି କର୍ଣ୍ଣ ଦ୍ୱୟ, ବୁଝିଲା? D1 କ'ଣ ହେଇଛି? D1 ଗୋଟେ କର୍ଣ୍ଣ ହେଉଛି, D2 ଗୋଟେ ହେଉଛି କର୍ଣ୍ଣ ଦ୍ୱୟର ଦୈର୍ଘ୍ୟ, ହେଲେ ହେଲେ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ପାଇବା, ଉଚ୍ଚତା ବି କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ପାଇ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ହେଲେ ପାଇବା, ହେଲେ ବାହୁ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଇଛି ହେଲେ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ପାଇଲେ ବି ଉଚ୍ଚତା ପାଇଯିବା। ତାହେଲେ ଫାଷ୍ଟ କ'ଣ ବାହାର କରିବା? ଅନ୍ୟ କର୍ଣ୍ଣଟିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଲେଟ୍ ଯେଉଁ ନେଇଯାଇଛି, ବୁଝିହେଉଛି? ହେଲେ ସୂତ୍ର ଅଛି ବାହୁ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ D1/2ର ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ D2/2ର ସ୍କୋୟାର୍ ରୁଟ୍ ଓଭର୍, ହେଲେ ବାହୁ ଆମେ କେତେ ଦେଇଛି 50 ମିଟର, D1 କେତେ ଅଛି? D1 60/2ର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ D2 ହେଉଛି 2x dx/2ର ସ୍କୋୟାର୍ ରୁଟ୍ ଓଭର୍, ହେଲେ 50 ରହିଲା 60/2 ଯେ 30ର ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ x ସ୍କୋୟାର୍ ରୁଟ୍ ଓଭର୍, ହେଲେ କେତେ ହେଇଯିବ? 50 ଏପଟେ ଅଛି, ରୁଟ୍ ଓଭର୍ ଅଛି, ଏପଟିକି ଆସିଲେ କ'ଣ ହେଇଯିବ? ସ୍କୋୟାର୍ ହେଇଯିବ, କ'ଣ ହେଇଯିବ? 50 ଇଣ୍ଟୁ ସ୍କୋୟାର୍ ଯେ 50 ଇଣ୍ଟୁ 50 ଲେଖିପାରିବା, କ'ଣ ଲେଖିପାରିବା? 50 ଇଣ୍ଟୁ 50 ଇଏ ରହିବ 30ର ସ୍କୋୟାର୍ କେତେ ହେଇଯିବ? 900 ପ୍ଲସ୍ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍, ଇଏ 50 ଯେ କେତେ ହେଇଯିବ? 2500 ମାଇନସ୍ ଇଏ ହେଇଯିବ 900 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍, 2500 900 ଗଲେ 1600 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍, ଏକ୍ସ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 1600 ରୁଟ୍ ଓଭର୍ ଯେ 40 ମିଟର, ଏକ୍ସ ମୂଲ୍ୟ କେତେ ପାଇଲେ 40 ମିଟର, ହେଲେ ଆମକୁ ଦେଇଛି କ'ଣ? D2 ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଆମେ କ'ଣ ନେଇଛନ୍ତି 2x, ହେଲେ 2 ଇଣ୍ଟୁ 40 ଯେ 80 ମିଟର, ଯେଉଁ ଅନ୍ୟ କର୍ଣ୍ଣଟିର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କେତେ ପାଇଲେ 80 ମିଟର ପାଇଲେ, ହେଲେ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କେତେ ପାଇବା? କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ସୂତ୍ର ହେଉଛି ହାଫ୍ ଇଣ୍ଟୁ D1 ଟୁ D2, ଯେ ହାଫ୍ ଇଣ୍ଟୁ D1 ଅଛି 60, D2 ଅଛି 80, ଏ କଟିଗଲେ 30 କେତେ ହେଇଯିବ? 30, ହେଲେ 30 ଇଣ୍ଟୁ 80 2400 କେତେ ହେଲା? 2400 ବର୍ଗ ମିଟର ବା ମିଟର ସ୍କୋୟାର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ପାଇଗଲେ। ଏବେ ଉଚ୍ଚତା କ'ଣ ପଚାରିଛି? ଅର୍ଥାତ୍ ଉଚ୍ଚତା ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ବାଇ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ, ବାହୁ କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ହେଲା 2400, ବାହୁ ଅଛି 50 ଶୂନ କଟିଗଲା, 5 କଟିଲେ 5 × 4 = 20 ହେଲା 40, 5 × 8 = 40 48 ମିଟର ଉଚ୍ଚତା ପାଇଲେ, 48 ମିଟର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ପାଇଲେ 2400 ବର୍ଗ ମିଟର, ଓକେ ବୁଝିଗଲା? ଏବେ ଦେଖିବା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ, ଗୋଟିଏ ରମ୍ବସର ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ 1300 mm ଓ କର୍ଣ୍ଣ ଦ୍ୱୟର ଦୈର୍ଘ୍ୟର ଅନୁପାତ 5P = 12, ହେଲେ ରମ୍ବସର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର। ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଇଛି ଆଉ କର୍ଣ୍ଣ ଦ୍ୱୟର ଦୈର୍ଘ୍ୟର ଅନୁପାତ ଦେଇଛି, ବୋଲେ ପାରିବା ଲେଟ୍ ଗୋଟିଏ କର୍ଣ୍ଣ ଦୈର୍ଘ୍ୟ
टी कलर बदल डी वन इक्वल टू फाइव एक्स एक्स नहीं जा कौन नहीं जा फाइव एक्स सेमी उ कर्नल दल टी टू इक्वल टू ट्वेल्व एक्स सेमी बुझे मन कर गले फाइव एक्स गोटे कैसे ट्वेल्व एक्स जो अनुपात दीजिए बुझे तार आम बाहर दर्घ दे तार सेमी हेले बाहु इक्वल टू सूत्र कौन डी वन बाय टू रो स्क्वायर प्लस डी टू बाय टू रो स्क्वायर रूट ओवर हेले बाहु दे आम कहते थर्टीन डी वन अच्छी फाइव एक्स बाय टू रो स्क्वायर प्लस ट्वेल्व एक्स टू रो स्क्वायर रूट ओवर ये जो थर्टीन फाइव एक्स बाय टू जे ये गोटे मैंने यार स्क्वायर बाहर करदे स्क्वायर हेले के फाइव एक्स स्क्वायर हो ट्वेंटी फाइव एक्स बाय फोर प्लस वन फोर्टी फोर एक्स बाय फोर रूट ओवर थर्टीन इक्वल टू लसा को आसवे फोर आसला ट्वेंटी फाइव एक्स प्लस वन फोर्टी फोर एक्स रूट ओवर जे के ट्वेंटी फाइव प्लस वन फोर्टी फोर वन सिक्सटी नाइन एक्स बाय फोर रूट ओवर वन सिक्सटी नाइन बाय एक्स जे थर्टीन एक्स बाय टू बाहला कारो रूट ओवर वन सिक्सटी नाइन एक्स बाय फोर रूट ओवर हो थर्टीन एक्स बाय टू हेले एक्स इक्वल टू से कहल कैसे थर्टीन इंटू टू बाय थर्टीन तो थर्टीन थर्टीन कटिगला जे एक्स इक्वल टू के बाहर टू एति सेमी एक्स मूल्य पाइले टू सेमी हेल आम कौन पचार आमको हेले कर्नर दैर्घ्य आम बाहर कले आम पाइपर क्षेत्रफल कौन पाइपर क्षेत्रफल कर्नर दैर्घ्य डी वन इक्वाल टू फाइव एक्स जे फाइव इंटू टू टेन सेमी डी टू इक्वाल टू ट्वेल्व एक्स जे ट्वेल्व इंटू टू इक्वाल टू ट्वेंटी फोर सेमी हेल्ले रम्बस क्षेत्रफल क्षेत्रफल हाफ इंटू डी वन इंटू डी टू हाफ इंटू टेन इंटू ट्वेंटी फोर टू इंटू टू को ट्वेंटी फोर है ट्वेल्व जेजी वन ट्वेंटी वर्ग सिंबा सीएम स्क्वायर ये आम कौन रम्बस क्षेत्रफल बुझीगला फास्ट आम कौन दे पचारे डी वन डी टू दे बाहर कले लेट नहीं बाहर दर्ज आमको दत्त दे बुझीगला तक कौन बाहर कले एक्स मूल्य बाहर कले एक्स मूल्य कर्नर दर्घ बाहर कले क्षेत्रफल बाहर कले बुझी देखिया नेक्स्ट क्वेश्चन गोटे लम्बस क्षेत्रफल आठश चौसठ वर्ग सेमी यार कर्ण द्वय दर्घ्यर अनुपात थ्री इज टू फोर हेले यार परिसीमा निर्णय करो यहाँ आम क्षेत्रफल कौन दे क्षेत्रफल देजी कर्ण द्वयर अनुपात दे बुझी हेल्ला बाहर कर कौन परिसीमा लेट गोटे कर्णर दलिय डी वन इक्वाल टू से सेम से जे सेम प्रोसेस करिया बुझेगा ये बुझे थ्री एक्स थ्री एस सेमी ओ अन्य कर्णटीर दर्घ्य डी टू इक्वाल टू ये जो फोर एक्स सेमी बुझेगा तापर आमको देजी रम्बस क्षेत्रफल देजी दत्त बुझी हेल्ले क्षेत्र रम्बस क्षेत्रफल क्षेत्रफल इक्वाल टू हाफ इंटू
1 into d2 अनुमस क्षेत्रफल के देजी 864 दत्त अछि हले हाफ into d1 अछि 3x into 4x हले 2 को 4 कटले 2 है जो हले के देजो 864 इक्वल टू 3 6 6 x स्क्वायर इक्वल टू 864 बाय 6 6 हले कटले चल जदी काटिबा 6 के 6 26 6 6 24 2 24 6 6 24 44 हला x इक्वल टू 144 रूट ऑफ 12 सेमी x मूल्य कत पाले 12 सेमी पाले हेले कर्ण दैर्घ्य बाजबा एबे कोन बार करिया कर्ण दैर्घ्य d1 इक्वल टू 3 इनटू 12 जे के दबो 36 सेमी d2 इक्वल टू 4x से 4 इनटू 12 48 सेमी हेला हमको पछले कोन परिसीमा परिसीमा ले बाहुर दैर्घ्य बे बाहर करिया बाहुर दैर्घ्य पाइले हमें परिसीमा बाइबा ओके तले बाहु इक्वल टू कोन d1 बाय 2 रो स्क्वायर प्लस d2 बाय 2 रो स्क्वायर रूट ऑफ r d1 केत अछि 36 बाय 2 प्लस 48 बाय 2 रो स्क्वायर रूट ऑफ r 36 जे 18 रो स्क्वायर प्लस 24 रो स्क्वायर रूट ऑफ r 18 रो स्क्वायर केत हबो 324 प्लस 576 ये जाऊ जी 5 3 800 900 रूट ओवर जे 3 सेमी केत पाले पावर दर्ग में 3 सेमी पाइले ओके हम कोन परिसीमा मार करिया कोन परिसीमा परिसीमा सूत्र कोन 4 into बाहु र दर्ग्य जी 4 into 30 कितना हुआ 120 सेमी मुझे ला हम परिसीमा भी पहले ओके क्लियर ये देखिए बा नेक्स्ट क्वेश्चन ये अगला उदाहरण 16 है बे गुट्टे लंबा सर गुट्टे करना दर ज्ञान्य करना तो दर गठर 34 मीटर अधिक का और लंबा सर क्षेत्रफल 336 वर्ग मीटर है ले गुट्टी यहाँ पर बाहर दर गया उच्चता देने को देखिए कौन ऐटा क्वेश्चन देखिए गुट्टिये कर्ण दैर्घ्य अन्य कर्ण दैर्घ्य ठार कदे 34 मीटर अधिक गुटे जदी एक्स हे बा गुटे हे जबा कदे एक्स प्लस 34 बा 34 लंबस रो क्षेत्रफल दे दे जे हमको 336 हेले बाहु रो दैर्घ्य हम कोन पचारला बाहु आउ उच्चता कोन कर्ण दैर्घ्य लेट गुटिये कर्ण दैर्घ्य लिखा d1 d1 इक्वल टू x मीटर को अन्य कर्नर दर्ज अन्य कर्नर दर्ज d2 इक्वल टू कौन दे ताड 34 मीटर अधिक हमको दे कट दे 34 मीटर अधिक हेले x प्लस 34 के दे जो x प्लस 34 मीटर गुटे 34 गुटे दे जे x हेले गुटे हो x प्लस 34 हे जो ताले हर कोन दे क्षेत्रफल हमको दे छि हेले लंबस का क्षेत्रफल इक्वल टू हाफ इनटू डी वन डी टू क्षेत्रफल कर दीजिए 336 इक्वल टू हाफ इनटू एक्स इनटू एक्स प्लस 34 336 एप्टे हो रही है जी एप्टे कैसे लेकर आए जो गुणी है जो 336 ले तो इधर गुणे गले एक्स गुणे गले एक्स स्क्वायर प्लस 34 एक्स ये जो कहते 672 हले एक्स स्क्वायर प्लस 34 एक्स ये जो 672 पार्श्व परिवर्तन हले माइनस है जो माइनस 672 इक्वल टू 0 हले एक्स स्क्वायर प्लस 48 एक्स माइनस 14x माइनस 6
इक्वल टू जीरो एक्स कमन आसे कत एक्स प्लस 48 माइनस 14 कमन आसे एक्स प्लस 48 इक्वल टू जीरो बुझेगा तो सर सुन कले एक्स प्लस 48 गोटे एक्स माइनस 14 टू जीरो एक्स प्लस 48 इक्वल टू जीरो गोटे एक्स माइनस 14 इक्वल टू जीरो एक्स इक्वल टू माइनस 48 जहाँकि आप कौन माइनस आंसर बाहर ना ये हेबना बुझेगा गोटे ये एक्स इक्वल टू 14 ये जहाँकि हम कौन भाई ये प्लस अच्छे के गोटे रम्बसर दर्घ्य हो जोड़ी दर्घ्य हो गोटे कौन बाहर कर माइनस के जीरो के कम हो जहाँ प्लस हम जीरो भी गोटे दर्घ्य कह रहा कि ना जहाँ प्लस अच्छे एक्स इक्वाल टू 14 बाहर हेले गोटे कर्ण दर्घ्य कर्ण दर्घ्य के एक्स इक्वल टू 14 बाहर आय कर्ण तीर दर्घ्य एक्स प्लस जी एक्स ये 14 प्लस 34 48 ये मीटर ना कौन दे मीटर ये 14 मीटर बाहर गोटे 48 मीटर बाहर हेल्ले कौन पचार बाहुर दर्घ्य बाहुर दर्घ्य आम कौन बाहर करिया बाहुर दर्घ्य बाहुर दर्घ्य इक्वल टू डी वन बाई टू र स्क्वायर प्लस डी टू बाई टू रोट डी वन के गोटे 14 बाई टू र स्क्वायर प्लस 48 बाई टू र स्क्वायर रोट 7 र स्क्वायर प्लस 24 र स्क्वायर रोट ये 49 प्लस 576 जे 25 रूट ओवर इक्वल टू 25 मीटर हम के पारे बाहर दर्घ्य पाइले 25 मीटर हेल्ला आमको आ कौन पचार उच्चता कौन पचार उच्चता उच्चता सूत्र कौन पचार उच्चता इक्वल टू क्षेत्रफल भाई बाहू क्षेत्रफल के 336 बाय 25 25 हेले के 33 25 के 25 बोल 8 86 75 75 हेले आ रहा 86 75 पड़े 11 11 हेले पॉइंट बसिले 0 110 हम चाहिए 25 चौ 100 आर बोलला 10 पुणे 25 चौ 100 13.44 मीटर ये पाइले उच्चता उच्चता पाइले बाहर दर्घ्य पाइले दीटा ओके बुझेगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखा ये आज लास्ट उदाहरण अच्छी 17 गोटे रम्बसर गोटे कोणर परिमाण 60 डिग्री और प्रत्येक बाहर दर्घ्य 24 सेमी हेले यार क्षेत्रफल निर्णय कर ये गोटे रम्बस देख ये गोटे रम्बस बुझेगा रम्बस रही गोटे कोण पर ये कोणटा मन कर 60 डिग्री कत 60 डिग्री प्रत्येक बाहु दे 24 रम्बस तो चार बाहू सामान कौन चार बाहू सामान ये जदि 24 सेमी है ये भी 24 सेमी हम ये जाके 60 डिग्री ये जहाँ को समुदी बाहू त्रिभुज हो ये कोण डाखा भी ये दुटा जाक हम 60 कौन पाई दुटा 120 ये भी हो कत ये कोण सा सामान कौन हो सामान तेणु ये हो गए कौन सम बाहु त्रिभुज जदि ए बी सी डी तेल ए बी सी गोटे हो सम बाहु त्रिभुज आ सी डी भी गोटे
समबाहु त्रिभुज ए बाहु भी कौन या शक सहित सामान हो बुझेगा जेहेतु ये षाठी डिग्री अच्छी ये भी षाठी डिग्री षाठी डिग्री तेणु तीन गुण परिमाण षाठी डिग्री हेले ये कौन हो प्रत्येक बाहु भी सामान हो तेणु समबाहु त्रिभुज लिखा रम्बस बाहुर दैर्घ्य बाहुर दैर्घ्य के 24 सेमी कोण दैर्घ्य गोटे कोण दैर्घ्य 60 डिग्री हेले लिखिपर दत्तचित्र ए बी सी त्रिभुज बा त्रिभुज ए बी सी एक समबाहु समबाहु त्रिभुज आउ ए बी सी त्रिभुज इक्वल टू भी हम ए सी डी त्रिभुज दुटा को भी त्रिभुज सामान ये दुटा को भी समबाहु त्रिभुज बुझे हो ताले आम चौबीस चौबीस ए षाठी हेले ये समबाहु त्रिभुज आम क्षेत्रफल बाहर करे कौन बाहर करिया समबाहु त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी समबाहु क्षेत्रफल गोटे समबाहु त्रिभुज क्षेत्रफल इक्वल टू रूट थ्री बाय फोर इंटु बाहुर स्क्वायर बा ए बाहु जदि आम लिखिद ए स्क्वायर हो रूट थ्री बाय फोर बाहु जे के 24 स्क्वायर जे 24 इंटु 24 भी लिखिपर फोर कटिले ये जो सिक्स चौबीस के चौबीस छोड़े शहे चौरालीस से चौरालीस रूट थ्री ये होती कि सेम स्क्वायर बा वर्ग सेमी हेल्ला आम बाहर कराया कौन रम्बस क्षेत्रफल रम्बस क्षेत्रफल इक्वल टू कौन लिखिपर टू इंटु त्रिभुज ए बी सी कौन त्रिभुज ए बी सी क्षेत्रफल बोले टू इंटु त्रिभुज ए बी सी क्षेत्रफल कैसे अच्छी शहे चौरालीस रुट थ्री हेल्ले शहे चौरालीस गुणे 288 रुट थ्री वर्ग सेमी बा सेम स्क्वायर आम पचार क्षेत्रफल आम क्षेत्रफल पाईगले बुझेगा ओके क्लियर आज पाई ये क्वेश्चन थिला नेक्स्ट क्लास से देखिबा आमे किछि इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जहाँकि 5C रो बाय।